हेलो गाइस, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और देख सकते हैं फुल एक्टिव मोड में कैसे घूम रहा है अधर। अब घुटने पर बहुत ही अच्छे से चलने लगा है। और अब देखते हैं ये क्या करेगा। कहाँ जा रहे हो बेटा? ये आपका ट्रैक्टर है और ये ट्रैक्टर से खेलोगे क्या? ऐसे चलता है ट्रैक्टर चलाना? देखो देखो, ट्रैक्टर चलाना सीख गया ये। कैसे चलता है ट्रैक्टर? अरे शाबाश, ओ शाबाश। तो गाइस, आप देख सकते हो कैसे अपने ट्रैक्टर के साथ यहाँ पर अब खेला जा रहा है अधर। ओ भाई, आपका ट्रैक्टर है क्या बेटा? ओ ट्रैक्टर चलाना भी आ गया। ओ देख सकते हो ट्रैक्टर से खेलना सीख गया भाई ये तो। क्या अधर? अधर ट्रैक्टर चला रहे हो? जब बच्चे छोटे होते हैं ना तो मुंह से ट्रैक्टर की आवाज़ निकालते हैं, तो वैसा ही कुछ अब ये भी यहाँ पर कर रहा है। इसको पता है ये ट्रैक्टर है, तो डेली ट्रैक्टर की आवाज़ सुनता है। जब भी पापा खेत में लेकर जाते हैं तो कुछ वैसी अभी नकल कर रहा है यहाँ पर। और ये ट्रैक्टर तो आपका उल्टा पुल्टा हो गया बाबू। अधर, ओए अधर, अधर ट्रैक्टर चला रहे हो क्या बेटा? देख सकते हो आप। यहाँ पर आप देख सकते हो। अरे भाई, बैठोगे क्या इस पे ट्रैक्टर पे? हाँ, ट्रैक्टर पे बैठेगा। अरे तोड़ भी दिया भाई ये तो। ट्रैक्टर ट्रैक्टर ट्रैक्टर, ये देख लो भाई, ट्रैक्टर पे बैठने की तैयारी हो रही है। और चल गया ट्रैक्टर, चल गया ट्रैक्टर, चल गया भाई। और शाबाश। तो देख सकते हो आप यहाँ पर कैसे ट्रैक्टर के साथ खेला जा रहा है। और काफी मग्न होकर, काफी खुश होकर ये खेल रहा है ट्रैक्टर से। और चेहरा देख लो इसका, आए हाय, अरे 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 अरे। तो गाइस, अभी देख सकते हैं ये चोट लगवाने के काम कर रहा है, तो इसका ध्यान भी रखना पड़ेगा। तो इसको आराम से ट्रैक्टर के साथ खेलने देते हैं और हम करते हैं अपने व्लॉग को एंड। आप ऐसे ही हमारे व्लॉग्स के थ्रू हमारे चैनल से और अधर के साथ जुड़े रहिए। तो फिर मिलेंगे एक और ऐसे ही प्यारे से नए से व्लॉग के साथ। तो बाय बाय गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।